इंडिया में 3 सिरप्स को टॉक्सिक डिक्लेयर कर दिया गया है। यह सिरप्स बच्चों के लिए बहुत खतरनाक है। रिपोर्ट के मुताबिक इनमें डायोथिलीन ग्लाइकोल और एथोनिल ग्लाइकोल जैसे हार्मफुल केमिकल अलाउड लिमिट से हजारों % ज्यादा पाए गए। अपने बच्चों को सेफ रखें और यह सिरप्स कभी यूज ना करें। और हाँ, यह 3 सिरप्स है कोल्ड्रिफ, रेसिफ्रेश, टीआर और रिलाइफ। कंपनी के ओनर एस रंगनाथन को अरेस्ट कर दिया गया है और लाइसेंस परमानेंटली कैंसिल हो चुका है। इनकी वजह से 20 से ज्यादा बच्चों की जान चली गई। अपने बच्चों को सेफ रखो और लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आगे शेयर करना मत भूलना, क्योंकि आपकी वजह से कई बच्चों की जान बच सकती है।